टेक्निकल गुजर चैनल को सब्सक्राइब करके आईटीआई जॉब कैंपस के बारे में पूरी जानकारी रोजाना पाएं। नमस्कार दोस्तों, टेक्निकल गुजर चैनल में आपका स्वागत है। आज मैं आपके लिए लेकर आया हूँ दक्षिणी मध्य रेलवे अप्रेंटिस के पद। दोस्तों, दक्षिणी मध्य रेलवे में वैकेंसी निकली है। वैकेंसी है अप्रेंटिस के तहत। इसमें पद हैं 4103। तो दोस्तों, सबसे पहले आप टेक्निकल गुजर चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि आपके पास आईटीआई जॉब से रिलेटेड या कैंपस से रिलेटेड या अन्य विभागों से रिलेटेड आपके पास नोटिफिकेशन पहुंचे। रिक्त का विवरण जान लेते हैं। साउथ सेंट्रल रेलवे ने 4103 अप्रेंटिस के पदों के लिए सरकारी नौकरी के लिए आवेदन आमंत्रित किए हैं। योग्य उम्मीदवार 9 नवंबर 2019 से 8 दिसंबर 2019 तक आवेदन कर सकते हैं। योग्यता पात्रता की शर्तें, आवेदन कैसे करें और अन्य नियम नीचे दिए गए हैं साहब। पदों की संख्या 4103। पद का नाम है अप्रेंटिस। रिक्त की संख्या है 4103 और वेतनमान अभी निर्दिष्ट नहीं किया गया है। आयु रहेगी आपकी 15 से 24 वर्ष। ऊपरी आयु मतलब आपको छूट दी गई है। अनुसूचित जाति अनुसूचित जनजाति के लिए 5 वर्ष, SC ST के लिए 5 वर्ष, OBC के लिए 3 वर्ष की छूट दी गई है इस भर्ती के अंदर। शैक्षणिक योग्यता की बात करते हैं। शैक्षणिक योग्यता में 10% SSC, 50% कुल अंकों के साथ ITI मैकेनिक एंड SC व्यापार। 10% आपको उसमें चाहिए 10th में और 50% दोनों का कुल मिला के 50% होना चाहिए ITI की और 10th का। और ये है ITI मैकेनिक में R एंड SC में होनी चाहिए। 10% SSC, 50% कुल अंकों के साथ ITI इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड। और एक इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक ट्रेड की भी है इसमें वैकेंसी, तो आप इसी में भी अप्लाई कर सकते हो। आवेदन कैसे करें? इच्छुक उम्मीदवार वेबसाइट scr.indianrailways.gov.in के माध्यम से ऑनलाइन आवेदन 9/11/2019 से 8/12/2019 तक कर सकते हैं। आवेदन शुल्क रहेगा SC ST महिला PWD उनके लिए कोई शुल्क नहीं रहेगा। UR OBC EWS इनके लिए 100 रुपये फीस रखी गई है। आप ये फीस डेबिट कार्ड, क्रेडिट कार्ड, नेट बैंकिंग के माध्यम से परीक्षा का भुगतान कर सकते हैं। दक्षिण मध्य रेलवे अप्रेंटिस के चयन की प्रक्रिया चयन मेरिट पर आधारित होगा। आपके 10th में और ITI के अंदर जो मार्क्स आएंगे उनके तहत मेरिट लिस्ट बनेगी, तब आपका सिलेक्शन होगा। इसमें कोई लिखित परीक्षा नहीं है। आगे हम इनके पद बताते हैं, कितने पद खाली है नोटिफिकेशन में। तो चलिए दोस्तों, इस नोटिफिकेशन की ओर। ऑनलाइन डेट रहेगी 11/2019 11 बजे और 8/12/2019 को ये ख़त्म हो जाएगा। ऑनलाइन क्लोजिंग डेट है। और बात करते हैं इसमें यूनिट की। कैरेज वर्कशॉप ललागुड़ा, SNT वर्कशॉप मथुगुड़ा, डीजल लोको शेड काजीपेट, इलेक्ट्रिक लोको शेड काजीपेट, इलेक्ट्रिक लोको शेड ललागुड़ा, इलेक्ट्रिक TRD सिकंदराबाद, इलेक्ट्रिक मेंटेनेंस लागागुड़ा, C&W डिपोट सिकंदराबाद काजीपेट, डीजल लोको शेड मोहाली, मेमू कार शेड मोहाली, C&W डिपोट कचेगुड़ा, वैगन वर्कशॉप गंतुपली, डीजल लोको शेड विजयवाड़ा, इलेक्ट्रिक लोको शेड विजयवाड़ा, इलेक्ट्रिक TRD विजयवाड़ा, इलेक्ट्रिक मेंटेनेंस विजयवाड़ा, मेमू कार शेड
राजामुंड्री, CNW डिपोट विजयवाड़ा, CRS तिरुपति, डीजल शेड घंटाकल, डीजल शेड गोटी, CW डिपोट गुंटेकल, CW डिपोट BOXN गोटी, CW डिपोट तिरुपति। ये आपकी यूनिट रहेगी। चलिए, इलेक्ट्रिक TRD गुंटेकल और CW डिपोट नांदेड़, CW डिपोट पूर्णा, यहाँ पर आपकी यूनिट रहेगी। अब बात करते हैं कौन कौन से ट्रेड आएंगे इसमें। आपको रिजर्वेशन दिया जाएगा इसमें। SC ST OBC EWS UR कैंडिडेट आर फर्निश्ड, आपको इसमें रिजर्वेशन दिया जाएगा। SC मैकेनिक में 36 पोस्ट है, SC की 18 पोस्ट है, ST की OBC की 66 पोस्ट है, EWS का 24 पोस्ट, UR की 105, टोटल है 249। कारपेंटर है 2, SC की ST की 1 है, 4 OBC की 1, EWS की UR की 8 है, टोटल है 16 पोस्ट। डीजल मैकेनिक है 95, SC की 48, ST की 172, OBC की 63, EWS की 262, UR की 640, कुल मिला के ये पोस्ट हैं। इलेक्ट्रिकल इलेक्ट्रॉनिक्स 2 पोस्ट SC की है, 1 पोस्ट ST की है, 4 पोस्ट OBC की है। आप देख लीजिएगा इन पोस्टों को, अगर एक एक को बताऊंगा मैं तो बहुत टाइम हो जाएगा। अच्छी तरह से देख लीजिए आप, एक बार वीडियो को दोबारा देख के आप वहाँ कंफर्म कर लें। तो रिजर्वेशन की बात करते हैं। रिजर्वेशन में देयर विल बी रिजर्वेशन टू बी द रिलेक्टेंट ऑफ 4% फॉर पर्सन विथ मार्क डिसेबिलिटी PWD। इन सभी में UR SC ST PWD इनके लिए वैकेंसी है, सबके लिए। हाँ तो दोस्तों, इसमें जो आपकी एज रहेगी वो ये जैसे होना चाहिए 9/12/1995 से 8/12/2004 तक रहनी चाहिए UR की। SC ST की रहनी चाहिए 9/12/1990 से 8/12/2004 तक। OBC कैंडिडेट की चलेगी 9/12/1992 से 8/12/2004 तक चलेगी। PWD की है UR है इनमें से 9/12/1995 से 8/12/2004 तक आपकी एज हो तब आप फॉर्म भर सकते हैं। इसमें PWD SC ST इनकी 9/12/1980 से 8/12/2004 तक चलेगी। PWD OBC 9/12/1982 से 8/12/2004 तक चलेगी। एक सर्विस मैन 9/12/1985 से 8/12/2004 तक आपकी एज चलेगी। दोस्तों, एज आपको छूट दी गई है, बहुत अच्छा फॉर्म भर सकते हो आप। दोस्तों, टेक्निकल गुजर को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को अपने दोस्तों के साथ शेयर करें ताकि उनको भी इस नोटिफिकेशन का पता चल सके। ऐसे मैकेनिक में अब ट्रेड की बात करते हैं, कौन कौन से ट्रेड अलाउ होंगे। 10th SSC विथ 50% एग्रीगेट मार्क्स प्लस ITI मैकेनिक R&C SC। कारपेंटर 10वीं SSC 10th चाहिए और ITI कारपेंटर ट्रेड में। डीजल मैकेनिक में 10th SSC विथ 50% एग्रीगेट मार्क्स प्लस ITI डीजल मैकेनिक में चाहिए। इलेक्ट्रीशियन इलेक्ट्रॉनिक्स 10th प्लस 50% होनी चाहिए और ITI इलेक्ट्रीशियन ट्रेड होनी चाहिए। इलेक्ट्रीशियन ट्रेड में भी यही आएगी। इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में, इसमें इलेक्ट्रॉनिक मैकेनिक में ITI होनी चाहिए, 10वीं में 50% होना चाहिए। फिटर में 10वीं में 50% होना चाहिए और ITI फिटर ट्रेड से होनी चाहिए। मशीनिस्ट 10th पास होना चाहिए 50% के साथ और ITI मशीनिस्ट ट्रेड होना चाहिए। MMB इसमें भी 10th और 50% होना चाहिए और ये ITI ट्रेड होना चाहिए। मैकेनिक मशीन टूल मेंटेनेंस, मिलराइट मेंटेनेंस ट्रेड, इनमें आप फॉर्म भर सकते हो। पेंटर 10th और SSC भी 50% के साथ और ITI ट्रेड पेंटर ट्रेड के साथ। वेल्डर है
10वीं 50% और ITI वेल्डर ट्रेड के साथ होना चाहिए। पेमेंट आपको ऑनलाइन करना, फॉर्म ऑनलाइन भरना, उसके बाद में सबमिट कर देना। इसमें कोई लिखित परीक्षा नहीं होगी, ओनली मेरिट लिस्ट के आधार पर आपको भेजा जाएगा। वेतन अभी तक बताया नहीं गया है। ठीक है दोस्तों, वीडियो को शेयर करें ताकि आपके दोस्तों को पता चल सके। और डॉक्यूमेंट की बात करते हैं, इसमें 10th की ITI की मार्कशीट चाहिए, उसके बाद में डेट ऑफ बर्थ प्रूफ चाहिए आपको। डेट ऑफ बर्थ में 10th की मार्कशीट लग सकती है, इसमें आप ये लगा सकते हो 10th की मार्कशीट। कंसोलिडेटेड मार्कशीट ऑफ ऑल सेमेस्टर ऑफ ITI की मार्कशीट चाहिए ऑल सेमेस्टर की। और वो सर्टिफिकेट चाहिए आपका NCVT का, जो आपके पास सर्टिफिकेट है। कम्युनिटी सर्टिफिकेट SC ST OBC एज पर B और C में आपका फॉर्मेट में OBC चाहिए सर्टिफिकेट, और SC ST में फॉर्मेट A सर्टिफिकेट चाहिए, कास्ट सर्टिफिकेट। AWS में पैरा नंबर 3 का ये सर्टिफिकेट चाहिए। डिसेबिलिटी के लिए कैंडिडेट को भी उसका 40% सर्टिफिकेट चाहिए, 40% के साथ सर्टिफिकेट। और एक सर्विस में डिस्चार्ज सर्टिफिकेट चाहिए, सर्विस सर्टिफिकेट चाहिए इन केस ऑफ कैंडिडेट अप्लाइड अगेंस्ट। तो दोस्तों, आपका इन सभी होने के बाद में जो मेरिट लिस्ट बनेगी, उसके बाद में डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन होंगे। थैंक्स, धन्यवाद। वीडियो को शेयर करें, अपने दोस्तों को बताएं इस वैकेंसी के बारे में।